तेरे मतलब कितना काट रही हो? नाना नहीं है तो मम्मी से चिपट के खड़ी है। इसकी नाना नहीं है? नाना नहीं है? ओह नाना नहीं है? कितना छोटा सा बच्चा। नाना नहीं है? हैं? बंदी सड़ी हुई रहोगी? ऐसे बढ़ गया तो तुम बच जाओगी? कितने आराम से बैठी है। शरीर बच गई, बच गई, तो काट गई थी हमारे मम्मी की बात। ओए। हम पोहे खा रहे थे तब मम्मी इतना ज़्यादा काट गई। नाव गया? जब हम पोहे खाए थे आराम से बैठे थे तब इतना काट गई। है ना? अब अभी कोई पानी डाल ऐसा ना, ऐसा ना, बचा भी यही सकती है नहाने से मुझे। ओए, गुच्चू है, स्मार्ट गुच्चू है, मग्गा हो जाती है मम्मी गुच्चू के है, साथ। छोटा सा गुच्चू है। हाँ, मत करो यार प्लीज। क्या बात है? क्या बात है? क्या बात है? इतने उदास क्यों हो गए तुम नहाने? छोटू 2 हफ्ते हो गए ना तेरा ने। इतनी उदास क्यों हो? पूना जाने से पहले मिला के गई थी तुम्हें। हाँ इतनी उदास क्यों हो? छोटा सा बच्चा है। ये तो बच जाओगी तुम, ये तो बच जाओगी। चलो बस हो गया बात। भाई है कौन सा? नहीं वीडियो बना दियो। वीडियो बनाती है ना, वो होती सेंड नहीं होती उनके